खबर है अमेठी के मुसाफिरखाना गांव क्षेत्र की, जहां पर सरैया तालुके दादर के ग्रामीणों ने कुत्ते से घायल राष्ट्रीय पक्षी मोर को बचाया, घंटों से अपने पास रखा और ग्रामीणों ने इसकी सूचना 10 संबंधित अधिकारियों को दी। घंटों बाद मौके पर पहुंचे वन विभाग के कर्मचारी ने उसे कब्जे में लेकर ले जाने लगे तो ग्रामीणों ने पूछा, इसे कहां ले जा रहे हो? वनकर्मी ने बताया कि पशु चिकित्सालय ले जा रहे हैं। आपको बता दें कि तालुके दादरा में कुछ आवारा कुत्तों ने घूम रहे राष्ट्रीय पक्षी मोर के ऊपर आक्रमण कर दिया था। ग्रामीणों ने किसी तरह मोर को कुत्ते के चंगुल से छुड़ाया था, जिसके बाद वन विभाग के कर्मचारियों ने उसे हॉस्पिटल पहुंचाया। अमेठी से संवाददाता एसपी तिवारी की रिपोर्ट।